अभी हमारे पास है महिंद्रा की XUV 700। इसमें क्या होता है, इसका जो रेडिएटर फैन है ये हिलता है अंदर से। इसमें आवाज़ आती है, अब नॉर्मल नॉइस आती है एंड वाइब्रेशन फील होता है। तो इसका एक ही समस्या है, इसको जो है हमें करना पड़ेगा चेंज। ठीक है, गाड़ी ऑन करेंगे, उसके बाद देखते हैं, प्रॉपर चेक करते हैं, फिर इसको चेंज करते हैं, तब जाके इसकी ये समस्या ख़त्म होगी।